to Hello everyone, welcome to Nature Waves. Today I am talking about 3 mistakes that you make when you catch fever, cough or cold. So, number 1 is continue eating. जब भी आप बीमार पड़ते हैं तो आपके पेरेंट्स या कोई भी आपको यही बोलते हैं कि आप खाना खाओ वरना आपको कमज़ोरी आ जाएगी, आप चलोगे कैसे। अगर आप खाना खाओगे तो आपकी जो एनर्जी है वो सारा का सारा फूड डाइजेस्ट करने में लगा देगी, तो आपकी बॉडी खुद हील करने में उसे टाइम ज़्यादा लगेगा. इंस्टेड ऑफ ईटिंग फूड यू शुड टेक ब्रेक एंड डू फास्टिंग 1 or 2 days with coconut milk or coconut water, juices, vegetable soups, etc. But 2 is not fully resting. रेस्टिंग का मतलब होता है फिज़िकली एंड मेंटली दोनों तरीके से रेस्ट करना, यानी कि आपकी पांचों इंद्रियां रेस्टिंग पोजीशन में होनी चाहिए. ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि लेटे लेटे बिस्तर में व्हाट्सएप चलाते रहते हैं, इंस्टा चलाते रहते हैं. इट मीन्स योर माइंड इज वर्किंग, यू आर नॉट फुली रेस्टिंग, सो इट स्लोज योर हीलिंग प्रोसेस of your body and that's why you recover late. And the number 3rd last is immediately popping pills. Actually fever, cough, cold ये सब कोई बीमारी नहीं है आपके शरीर में. ये सब आपकी बॉडी में जो विजातीय द्रव्य इकट्ठा हो गया है उसको बाहर निकालने के नेचुरल प्रोसेस है, और आप मेडिसिन लेकर वहीं पर रोक देते हैं जिससे आपकी बॉडी में वो विजातीय द्रव्य बाहर नहीं निकलते, और लॉन्ग प्रोसेस के बाद मतलब लॉन्ग टर्म के बाद आपको कोई ना कोई बड़ी बीमारी होने की आशंका होती है. तो इसीलिए जब भी आप बीमार पड़े फीवर, कफ, कोल्ड इन सभी से, तो कोशिश करें कि आपकी बॉडी को खुद हील करने दें, ताकि जो विजातीय द्रव्य आपकी बॉडी बाहर निकालना चाहती है वो इनके थ्रू बाहर निकल जाए और आप ठीक होने के बाद एकदम बहुत एनर्जेटिक और अच्छा फील करो और आपकी बॉडी अंदर से अच्छा फील करे. थैंक यू. होप यू लाइक द वीडियो. प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. बाय.